बुलडोजर बाबा जो है, बुलडोजर बाबा को जनता ने पसंद किया है। और जो बुलडोजर बाबा आप लोग कह कह के उन पर निशाना साध रहे थे, उसी बुलडोजर ने जो है साइकिल को रौंद दिया। कहाँ बुलडोजर जहाँ चला मऊ में, वहाँ बुलडोजर के हार गए। गाजीपुर में चला, सातों सीट हार गए। आजमगढ़ हार गए, मऊ हार गए। रामपुर ले जाके बुलडोजर चलाए, रामपुर हार गए। कहाँ बुलडोजर का असर है? हम तो कह रहे हैं कि इस बार 75 जिला में बुलडोजर चला दें। ओम प्रकाश राजभर 75 जिला में 1 नंबर हो जाए।